आज बनाएंगे बेक आलू पटेटो। बटर लेना डरता जहाँ हमसे हम तो से डरते ये सब जान मोर। इसमें सुनो, इसमें मोज़रेला चीज भी डाल सकते हो, बट मैं मोज़रेला चीज नहीं डालूंगा, इस पे डालूंगा स्लाइस वाली चीज। हाँ, स्लाइस वाला चीज डालते हैं पूरा। समझती है तुरी धनिया इस अदा पे तो हम कुर्बान गए जी, तोहरी नाना में हामी है। कम से कम ये 30 मिनट पका है। फ्लेवर आया।